हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो बच्चे आज का टॉपिक है नाइट्रोजन साइकिल। नाइट्रोजन साइकिल जो टॉपिक है बच्चे ये है क्लास 9th क्लास के बच्चों के लिए। ठीक है, विच इज़ वेरी इन सिंपल वे। ठीक है, गिवन किया हुआ है यहाँ पर नाइट्रोजन साइकिल, राइट। सो इन केस ऑफ नाइट्रोजन साइकिल, तो बच्चे आपको पता है ना, पहले भी हमने किया है कि हमारे एटमॉस्फेयर में कौन सी गैस होती है, नाइट्रोजन। ठीक है, इमेजिन कि हमारे इर्द गिर्द, हमारे सराउंडिंग, हमारे इन्वायरमेंट में कौन सी गैस होगी, नाइट्रोजन गैस होगी। तो बच्चे जो नाइट्रोजन गैस है हमारे इन्वायरमेंट में, तो जो हमारे प्लांट्स हैं, ठीक है, उसको नाइट्रोजन की फॉर्म में नहीं ले सकते, क्योंकि ये वाली जो हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन गैस है वो कॉम्प्लेक्स टाइप है। इसको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक है जी, क्योंकि हमारे जो प्लांट्स हैं, जितने भी हमारे ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, उसको नाइट्रोजन गैस चाहिए, लेकिन जो हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे सराउंडिंग में, इन्वायरमेंट में जो नाइट्रोजन गैस है, ठीक है जी, वो हमारे प्लांट्स उस फॉर्म में नहीं ले सकते। तो इसीलिए जो हमारे सराउंडिंग नाइट्रोजन गैस है उसको फिक्स करना पड़ता है, उसको कॉम्प्लेक्स टू सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। लेकिन उस कॉम्प्लेक्स को सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए किसकी हेल्प की जरूरत है, बैक्टीरिया। सो हेयर आर नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। तो बच्चे नाइट्रोजन फिक्सिंग जो बैक्टीरिया होते हैं, फॉर एग्जांपल राइजोबियम, ठीक है जी, तो वो क्या होता है, हमारी सॉइल में होती है, मिट्टी। ठीक है, जो मिट्टी है ना उसके अंदर ये बैक्टीरिया होते हैं, और ये बैक्टीरिया वगैरह, ये भी हो सकता है राइजोबियम नेम का बैक्टीरिया। इसके अलावा और भी बैक्टीरिया हैं जो क्या करते हैं, जो हमारे एटमॉस्फेयर में, ठीक है, इर्द गिर्द जो नाइट्रोजन गैस है उसको क्या करेंगे, फिक्स करेंगे। तभी ये बैक्टीरिया बनाया हुआ है। पहले नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया मींस नाइट्रोजन को फिक्स करने वाले बैक्टीरिया। तो फर्स्ट स्टेप क्या होएगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन। क्या करते हैं कि नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। ठीक है जी, ये नाइट्रोजन को फिक्स कर दिया। तो जब नाइट्रोजन को फिक्स कर दिया, सबसे पहले हमारे पास क्या बना, NH4। NH4 मींस अमोनिया, AMMONIA। NH4 मीन्स अमोनिया। तो अमोनिया के बाद क्या बना हमारे पास, NO2। तो बच्चे NO2, व्हाट इज NO2, इट इज नाइट्राइट। अब ये देखो, नाइट्राइट, सबसे पहले हमारे पास क्या बनेगा, नाइट्राइट, उसके बाद क्या बनेगा, नाइट्रेट। अब ये देखो, ये हमारे पास यहाँ पर भी शो किया हुआ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास बना NH4 मीन्स अमोनिया बना। अमोनिया के बाद क्या बना, नाइट्राइट। उसके बाद क्या बना, नाइट्रेट। क्लियर। तो ये देखो, सबसे पहला हमारे पास क्या बना, नाइट्राइट मीन्स NO2। तो उसके बाद क्या बना, नाइट्रेट मीन्स NO3। नाइट्रेट की फॉर्मेशन हुई। तो सिंपल सी बात है, first of all we have a nitrogen gas in the atmosphere, and it is fixed by nitrogen fixing bacteria, and these nitrogen fixing bacteria which helps in conversion the nitrogen gas into ammonia, and ammonia will convert into nitrite, and nitrite will convert into NO3 means nitrate. Always keep in mind, NH4 means ammonia, NO2 means nitrite, and NO3 means nitrate. So this is called as nitrification. तो जब अमोनिया की फॉर्मेशन होगी, दैट इज कॉल्ड एज अमोनिफिकेशन। तो बच्चे यहाँ पर आप लिख सकते हो, यहाँ पर ये वाला जो येलो कलर का ये वाला एरो है ना, ये वाला, तो इसके साथ आप लिखोगे अमोनिफिकेशन, राइट। तो उसके बाद जब NO2 से क्या बन रहा है, NO3, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो नाइट्रिफिकेशन, दैट इज ऑलरेडी गिवन हेयर। यहाँ तक हो गया। तो चलो ठीक है, सबसे पहले नाइट्रोजन गैस थी, उसके बाद हमारे पास बना अमोनिया। किसने बनाया, बैक्टीरिया ने। तो NH4 के बाद हमारे पास क्या बना, नाइट्राइट। उसके बाद क्या बना, NO3 मीन्स नाइट्रेट। क्लियर। तो अमोनिया को भी फिक्स किया किसने, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया ने। क्लियर हो गया। तो जो अमोनिया था, अमोनिया को भी इसने फिक्स कर दिया बैक्टीरिया ने, और सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। क्लियर हो गया। तो उसके बाद क्या बना, अब देखो, NO3 हमारे पास बन गया, ये वाला हियर NO3 बन गया। तो NO3 को फिर दोबारा डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया ने क्या किया, अगेन
अब देखो क्या बना दी, NO2 गैस, सॉरी N2 गैस। तो अब देखो जब फिर दोबारा नाइट्रोजन गैस बनती है ना, अगेन नाइट्रोजन गैस का बनना, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज डीनाइट्रिफिकेशन, and this denitrification will occur by bacteria which is known as denitrification bacteria। तो बच्चे हमेशा याद रखना हम आपने, तो फर्स्ट है आपके पास टॉपिक अमोनिफिकेशन, अमोनिफिकेशन, देन नाइट्रिफिकेशन, देन डीनाइट्रिफिकेशन। तो ये वाली टर्म आपने बिल्कुल ध्यान से लर्न करनी है। क्लियर, अमोनिफिकेशन AMMONIFICATION, नाइट्रिफिकेशन NITRIFICATION, डीनाइट्रिफिकेशन DENITRIFICATION, डीनाइट्रिफिकेशन। तो सबसे पहले हमारे पास अमोनिया बना, मींस अमोनिफिकेशन होगी। फिर हमारे पास क्या बना, NO2 एंड NO3, ये क्या हो गया, नाइट्रिफिकेशन। तो फिर हमारे पास अगेन हमारे पास किसकी फॉर्मेशन हुई, N2 की, नाइट्रोजन गैस की। और किस प्रोसेस से हुई, डीनाइट्रिफिकेशन। क्लियर, जब दोबारा नाइट्रोजन गैस बनती है हमारे एटमॉस्फेयर में फ्रॉम दिस वन टू NO2 एंड NO3 से दोबारा नाइट्रोजन गैस बनती है, दैट प्रोसेस इज नोन एज डीनाइट्रिफिकेशन। सो दिस इज कॉल्ड एज नाइट्रोजन साइकिल। ठीक है, तो ऐसे ही हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन का साइकिल ऐसे ही चलता है। तो हमने स्टार्टिंग कहाँ से की, यहाँ से। नाइट्रोजन गैस हमारे एटमॉस्फेयर में है, तो नाइट्रोजन फिक्सेशन हुई, नाइट्रोजन फिक्स होने के कितने ही सारे वे हैं। जैसे ये देखो, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया ने नाइट्रोजन को फिक्स कर दिया। ठीक है, तो जब सनलाइट पड़ रही है, ठीक है जी, ये थंडर स्टॉर्म्स आते हैं, तूफान वगैरह आते हैं, ठीक है जी, तो उसके बाद भी क्या, बिजली चमकती है ना, लाइटनिंग वगैरह होती है, तो वो भी क्या करती है, नाइट्रोजन को फिक्स करके अमोनिया में कन्वर्ट करती है। तो अमोनिया के बाद हमारे पास NO2 NO3 बन गया। उसके बाद लास्ट में हमारे पास फिर दोबारा किसकी फॉर्मेशन हुई, N2। सो दिस इज कॉल्ड एज नाइट्रोजन साइकिल। तो बच्चे इसके अलावा हमारे पास ये वाली डेफिनेशन है। सबसे पहले हम करेंगे अमोनिफिकेशन। तो अमोनिफिकेशन उसके नेम से है, अमोनिफिकेशन मीन्स अमोनिया का बनना, राइट। तो अमोनिफिकेशन अकर ड्यूरिंग द डीकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। जो भी हमारे पास ऑर्गेनिक मैटर है, चाहे वो प्लांट का चाहे वो एनिमल का, डीकम्पोजिशन मीन्स गलना सड़ना, कि ऑर्गेनिक मैटर चाहे वो प्लांट्स का हो एनिमल्स का हो, वो गलती है सड़ती है। लेकिन जो गलना सड़ना प्रोसेस है, मीन्स डीकम्पोजिशन प्रोसेस है, वो बैक्टीरिया की हेल्प से होता है। तो ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, जो ऑर्गेनिक नाइट्रोजन है हमारे इन्वायरमेंट में, उसको किस में कन्वर्ट करेंगे, अमोनिया में। ठीक है जी, अमोनिफिकेशन मीन्स अमोनिया का बनना, राइट। तो उसके बाद है नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन मीन्स सबसे पहले किसकी फॉर्मेशन होगी, नाइट्राइट की, मीन्स NO2। उसके बाद नाइट्राइट से क्या बनेगा, नाइट्रेट, मीन्स NO3। सो नाइट्रिफिकेशन इज अ प्रोसेस दैट कन्वर्ट द अमोनिया। अब देखो ये नाइट्राइट एंड नाइट्रेट की जो फॉर्मेशन होती है वो किससे हो रही है, अमोनिया। तो क्या लिखेंगे, नाइट्रिफिकेशन इज अ प्रोसेस दैट कन्वर्ट द अमोनिया इनटू नाइट्रेट। क्लियर, तो सिंपल, जिसको नहीं लिखना आता तो बच्चे आप इतनी ही डेफिनेशन लिख सकते हो कि अमोनिया से नाइट्रेट का बनना। तो जो ज़्यादा इसको एक्सप्लेन करना चाहता है, इलेबोरेट करना चाहता है, तो वो एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसको इलेबोरेट कर सकता है कि हाँ जी भी, कि जो अमोनिया से सबसे पहले हमारे पास क्या बना, NO2, क्योंकि ये आपने डायग्राम में भी गिवन किया हुआ है। तो NO2 जो बन रहा है वो कौन से बैक्टीरिया से बन रहा है, नाइट्रोसोमोनास। तो देन नाइट्रेट बन रहा है, वो किस बैक्टीरिया से बन रहा है, नाइट्रोबैक्टीरिया। सो दिस इज कॉल्ड एज नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन मीन्स अमोनिया से किसकी फॉर्मेशन होना, नाइट्रेट की फॉर्मेशन होना। तो नेक्स्ट वन है डीनाइट्रिफिकेशन। डीनाइट्रिफिकेशन मीन्स दोबारा नाइट्रोजन गैस का बनना। सो क्या लिखोगे, डीनाइट्रिफिकेशन इज अ प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग द नाइट्रेट बैक इनटू मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन। कौन से बैक्टीरिया, कोई भी बैक्टीरिया लिख सकते हो, ये लिख लो, सूडोमोनास। ठीक है जी, तो ये हमने सारा कुछ डिटेल में डायग्राम में भी किया है। सबसे पहले किया कि अमोनिफिकेशन। अमोनिफिकेशन मीन्स अमोनिया का बनना। अमोनिया से सबसे पहले बनती है नाइट्राइट, फिर नाइट्रेट, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज नाइट्रिफिकेशन। नाउ व्हाट इज डीनाइट्रिफिकेशन। डीनाइट्रिफिकेशन मीन्स दोबारा नाइट्रोजन गैस का बनना, किससे, नाइट्रेट से, that is called as denitrification. So now this is the end of the topic. Thank you.